आए हैं सिर्फ 800 रुपये में। ये छोटा सा वैक्यूम क्लीनर कितना अच्छा लग रहा है। हे गाइस, वेलकम बैक माय चैनल। तो आज का मेरा वीडियो रहेगा स्पेशल कार यूजर्स के लिए, क्योंकि मैं लेके आई कुछ ऐसे गैजेट्स जो आपकी बहुत काम आने वाले, और ये सभी गैजेट बहुत ज़्यादा बजट फ्रेंडली है। तो मैं आपको खोल के दिखाती हूँ इसमें क्या क्या आने वाला है, बहुत काम आने वाला है। तो देखते रहिए मेरी पूरी वीडियो और लास्ट तक एंड तक जरूर देखना। मैं इसे ओपन करने के लिए नेल कटर यूज़ कर रही हूँ, क्योंकि मुझे अभी कुछ खास मिला नहीं है यहाँ वहाँ। मैंने कर लिया ओपन, हो गया ओपन। इसे ओपन आप देख सकते हैं वीडियो। इसमें मुझे मिलने वाले इतने सारे सामान जो सिर्फ और सिर्फ आपको ही मिलेंगे 800 रुपये में। ये सारे सामान आए हैं सिर्फ 800 रुपये में। अगर आपको ये सारे सामान चाहिए तो बने रहिए, क्योंकि मैं लास्ट में बताऊंगी ये मैंने कहाँ से लिया है और कहाँ से मंगाया है और ये कितने का एक एक सामान है बताऊंगी। लेकिन ये सारा कोर्स मुझे पड़ा सिर्फ 800 रुपये में। तो सबसे पहले हम गाड़ी के लिए वैक्यूम क्लीनर लेके आई हूँ मैं। ये छोटा सा वैक्यूम क्लीनर कितना अच्छा लग रहा है, तो देखते हैं इसको ओपन करके इसमें क्या निकलता है। इसमें निकला है एक, ये पता नहीं क्या है, और ये है। तो इसमें ये निकला है सारा सामान, गैजेट्स निकले हैं। इसको मे भी शायद इधर लगाते हैं शायद। हाँ, तो ये कहाँ लगेगा? ऐसे इसमें लगेगा ऐसे। और इसके बाद मुझे लगता है ये इधर लगेगा शायद। ये इसकी केबल है, आई थिंक चार्ज करने के लिए होगा। ये पोर्टेबल है, आप इसे कहीं भी कैसे भी यूज़ करते हो यूज़ कर सकते हो। गाइस मुझे आवाज़ आ रही है मतलब इससे छोटी मोटी गाड़ी का जो डस्ट होता है वो आप इजीली साफ कर सकते हो। ये मिल जाएगा ब्रश आपको इसके साथ छोटा सा, आप ये देख सकते हैं। हाँ, तो इसका कितना यूज़ेबल ये सारा सा मेरे हस्बैंड ने मंगाया है, आप देख सकते हैं। तो इसके साथ मिल जाएगी आपको चार्जिंग केबल। ये सारा पोर्टेबल है, आपको कैसे भी गाड़ी में रख सकते हो और कहीं भी यूज़ कर सकते हो। तो कैसा लगा आपको ये वैक्यूम क्लीनर, आप जल्दी से मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं। बहुत ही प्यारा है, और इसको देखो, तो ये सारे पार्ट्स के अलग हो सकते हैं और आप इनको इजीली से रख सकते हो। और ये मतलब मेरे ख्याल से ये बहुत काम आने वाला गैजेट है, तो आपको भी ज़रूर मंगाना चाहिए। साथ मिला है आपको टॉल, तो ये आपको पॉलिश करने के लिए साथ में आपके टॉल मिल जाता है। कितना सुंदर और कितना सॉफ्ट है ये। तो ये है हमारे पास स्क्रैच रिमूवर। तो आपकी गाड़ी में अगर स्क्रैच है तो उसके लिए ये आई थिंक काम आने वाला है। तो इसे खोल के मैं देख लेती हूँ एक बारी। सील है, लेकिन जब मैं अपनी गाड़ी को कुछ देखूँगी स्क्रैच है तो उसमें मैं यूज़ करने वाली हूँ। मैं नहीं, मेरे हस्बैंड यूज़ करेंगे। साथ आपको मेरे एक स्क्रैच रिमूवर मिल जाता है कि छोटी मोटी स्क्रैच को ये रिमूव कर दे गाड़ी। साथ में एक ये मिल जाता है हमारा शैशी। ये शैशी है विंडशील्ड वॉश। क्या होता है ये मुझे नहीं पता, मुझे इतनी नॉलेज नहीं है। मैं उसे ओपनिंग कर रही हूँ, वीडियो बना रही हूँ। शीशे साफ करने के लिए ये आपको साथ में एक पाउच मिल जाता है। लास्ट है हमारा, मैं देखते हैं गाइस क्या आने वाला है। ओपन करती हूँ। आने वाला है हमें कार वॉश के लिए यह मिल जाता है हमें कार वॉश के लिए शैम्पू, जो आपकी गाड़ी को लॉन्ग लास्टिंग शाइन करेगी। मतलब काफ़ी लंबे समय तक आपकी गाड़ी शाइन करेगी अगर आप इस शैम्पू से अपनी गाड़ी को धोते हैं। स्क्रैच रिमूवर, विंडशील्ड वॉश, वैक्यूम क्लीनर छोटा सा, तो ये सभी सामान मिलने वाले हैं आपको। और ये साथ में एक टॉवल भी है। सभी सामान मिल जाता है आपको सिर्फ और सिर्फ 800 रुपये में। और ये सामान मैंने मंगाया है कार प्लस से। तो आप देख सकते हैं ये सामान मैंने मंगाया पार्क प्लस से। तो अगर आपको ये सामान खरीदना है तो पार्क प्लस की वेबसाइट पे जाइए। छोटी मोटी साफ सफाई गाड़ी की जो भी आप खुद ही कर सकते हैं। ये बहुत काम आने वाले गैजेट्स हैं। आई थिंक ये गैजेट सभी के पास होने चाहिए। वीडियो का कहते हैं तो मेरे पेज को सब्सक्राइब करें और ऐसी वीडियो के साथ बने रहें। वीडियो के साथ मैं अपना ब्लॉग ये एंड करती हूँ। तो बाय, मिलते हैं बहुत जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।